Guys, boss, आज से न्यू लाइफ, नो जंक फूड, ओनली हेल्दी डाइट. योर बॉय इज ट्रांसफॉर्मिंग. दो के पास फ्रिज खोल. और ये क्या लिखा है? 2 लाख पेजेस. वेट, बर्गर आइसक्रीम भी शो हो रहा है. ये फ्रिज है या मेरा पर्सनल इन्वेस्टिगेटर? सीरियसली, व्हाट इज गोइंग ऑन? फाइन, अभी जिम जा रहा हूं. मोटिवेशन लेवल 100. लेट्स गो. ओके, अब मैं जिम के बाहर हूँ और हाँ, शवरमा खा रहा हूँ. लाइव आ गया हूं. गाइस, हेल्दी डे कंप्लीट. अरे फ्रिज वाईफाई फ्राइज और एक्स्ट्रा चीज भी शो कर रहा है. Ice storage is broken. Years of data gone. You're just smart virtue. All I did is लेकिन सच ये है, मैं बस पिज्जा का रिकॉर्ड डिलीट करवाना चाहता हूं.